बिल्ली की याददाश्त इतनी तेज होती है कि वह अपने मालिक को बरसों बाद भी पहचान सकती है। रिसर्च बताती है कि बिल्ली की शॉर्ट टर्म मेमोरी 16 घंटे तक कायम रहती है, लेकिन उसकी लॉन्ग टर्म मेमोरी कई सालों तक रहती है। मतलब बिल्ली अपनी जिंदगी के खास लम्हों को बरसों तक याद रखती है। मालिक की आवाज, चेहरा, खुशबू, यहाँ तक कि आपके चलने का अंदाज भी बिल्ली सब कुछ अपने दिमाग में संभाल कर रख लेती है। इसीलिए अगर आप बरसों बाद भी अपनी बिल्ली के पास लौट कर आए तो वह आपको फौरन पहचान लेगी और प्यार से लिपट जाएगी। लेकिन बिल्ली सिर्फ अच्छी चीजें ही नहीं बल्कि बुरे तजुर्बे भी याद रखती है। अगर कोई बचपन में बिल्ली को मारे या डराए तो वह याद हमेशा के लिए उसके दिमाग में कैद हो जाती है। इसीलिए बिल्लियां पूरी जिंदगी ऐसे इंसानों से दूर रहती हैं।